सत श्रीकाल जी सारे नूं, मैं अमनदीप कौर गुरुग्राम कॉलेज तो तुहाडे पंजाबी दी लैक्चर हाजिर कर स्वागत करदी हां जी तुहाडी साडी अज दी इस ऑनलाइन क्लास दे विच। इस ऑनलाइन क्लास दे विच असीं जिहड़ी है बीए फर्स्ट ईयर दी ऑनलाइन क्लास जिहड़ी है लैण जा रहे हैं। बीए फर्स्ट ईयर दी आ साडी जिहड़ी तीसरी ऑनलाइन क्लास जिहड़ी है ओह चल रही है जी। पहली क्लास दे विच जिहड़ी आ आपां सिलेबस दे उत्ते इक छोटी जी झाक मारी, उस तो बाद सिलेबस देखने तो बाद असी जिहड़ा आ कल दी जिहड़ी तुहाडी क्लास सी उहदे विच शेख फरीद जी नूं शुरू कीता होया आ। असी जिहड़ी इह रचना शेख फरीद जी दी आ तुहाडी शब्द सवेरा बुक दी जिहड़ी शुरुआत कीती आ उहदे विचों लई आ। असी शुरुआत कीती है जी तुहाडी बुक शब्द सवेरा दी पहली बुक जिहड़ी आ जिहदे संपादक आ जी डॉक्टर हरभजन सिंह ते जिहदे विचों असी शेख फरीद जी नूं शुरू कीता सी कल दी क्लास दे विच। उन्हां दा शब्द जिस आसन हम बैठे, जिस आसन हम बैठे शब्द दे असी जिहड़ी गल आ उहदे ते असी गलबात जिहड़ी आ शुरू कीती सी, उस दे बारे जानकारी असी जिहड़ी गल तुहाडे नाल सांझी कीती सी। उस जानकारी नूं, उस जिहड़ी गलबात नूं अग्गे जिहड़ा असी अज दी क्लास दे विच लै के जा रहे हां। कल असी जिहड़ी शेख फरीद जी दा शब्द शुरू कीता है जिस आसन हम बैठे, उसकी शुरुआत असी कीती सी बोले शेख फरीद प्यारे अल्लाह लगे, बोले शेख फरीद प्यारे अल्लाह लगे ए तन होसी खाक निमाणी गौर करे। उहदे विच शेख फरीद जी कहिंदे सी कि तैनू मनुख समां रहिंदे परमात्मा दे नाल जुड़ जाना चाहीदा है, क्यों? क्योंकि तेरा जिहड़ा तेरा शरीर है उह नाशवान है ते उसने एक दिन खाक हो जाना है ते इसका अंतिम घर निमाणी कबर ही बन के रह जाएगी। उस तो अगे फरीद जी ने जिहड़ी गल कीती सी कहिंदे सी बोले शेख फरीद प्यारे अल्लाह लगे ए तन होसी खाक निमाणी गौर करे, आज मिलावा शेख फरीद, आज मिलावा शेख फरीद टाकिम कुंजड़िया मनो मचिंदड़िया। फिर कहिंदे सी फरीद जी कहिंदे सी कि तेरा यह जिहड़ा मनुखी जन्म का समा आ ਉਹ ਤੇਰਾ ਸਮਾਂ ਵਡਮੁੱਲਾ ਹੈ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਮਾਂ ਹੈ ਤੇਰਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਪ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਮਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਤ ਪਾਸੇ ਲਾਉਂਦੀਆਂ, ਤੇਰੇ ਮਨ ਨੂੰ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਗਲਤ ਪਾਸੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਗਿਆਨ ਇੰਦਰੀਆਂ ਉੱਤੇ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕਾਬੂ ਪਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾ ਲਵੇਂਗਾ ਤਾਂ ਤੇਰਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਆਸਾਨ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਤੇ ਲਗਾਉਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਦੁਨਿਆਵੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਹਨ। ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਫਰੀਦ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜੇ ਜਾਣਾ, ਜੇ ਜਾਣਾ ਮਰ ਜਾਣਾ ਘੁੰਮਣਾ ਆਈਐ, ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਵਿਆਖਿਆ, ਜੇ ਜਾਣਾ ਮਰ ਜਾਈਐ ਘੁੰਮਣਾ ਆਈਐ ਝੂਠੀ ਦੁਨੀਆ ਲੱਗ ਨਾ ਆਪ ਗਵਾਈਐ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਮਨੁੱਖ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਮਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਤੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਤ ਅਟਲ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਤੇ ਇਸਨੇ ਆਉਣਾ ਹੀ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਝੂਠੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਗਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਗਵਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬੋਲੀਏ ਸੱਚ ਧਰਮ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੀਏ, ਜੋ ਗੁਰਦਸਤੇ ਵਾਟ ਮੋਰਿੰਦਾ ਜੋਲੀਏ। ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਹੱਤਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਮਹੱਤਤਾ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹ ਮਨੁੱਖ ਤੈਨੂੰ ਸਦਾ ਸੱਚ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਵੀ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੱਸੇ ਰਸਤੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਰਸਤਾ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਉਸ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਹੀ ਤੂੰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਤੇਰਾ ਆਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਤੂੰ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੱਸੇ ਰਸਤੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨਾਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੈਲ ਲਗੇਂਦੇ ਪਾਰ, ਸ਼ੈਲ ਲਗੇਂਦੇ, ਸ਼ੈਲ ਮਤਲਬ ਨੌਜਵਾਨ ਗੱਭਰੂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਸ਼ੈਲ ਲੰਘੇਂਦੇ ਪਾਰ ਗੋਰੀ ਮਨ ਧਰਿਆ, ਗੋਰੀ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਇਸਤਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕੰਚਨ ਵੰਨੇ ਪਾਸੇ, ਕੰਚਨ ਵੰਨੇ ਪਾਸੇ ਕਿਲਵਿਤ ਚੀਰਿਆ, ਕੰਚਨ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਸੋਨਾ,
ਲੰਘੀਂਦੇ ਪਾਰ ਸ਼ੈਲ ਲੰਘੀਂਦੇ ਪਾਰ ਗੋਰੀ ਮਨ ਧਰਿਆ ਕੰਚਨ ਵੱਲੇ ਪਾਸੇ ਕਿਲਵਿਤ ਚੀਰਿਆ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿਹੜੇ ਗੱਭਰੂ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਰਿਆ ਪਾਰ ਕਰਦੇ ਦੇਖ ਕੇ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰ ਔਰਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਇਸਤਰੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡੇ ਤੋਂ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਜੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸਾਧੂ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਲੋਕ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਲੰਘਦਾ ਦੇਖ ਕੇ ਸ਼ੈਲ ਲੰਘੇਂਦੇ ਪਾਰ ਸੰਤ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸ਼ੈਲ ਗੱਭਰੂ ਜਵਾਨ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਆ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਆ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਜਨ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਚੰਗਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਆ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦਰ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਇੱਕ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜਿਹੜੀ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਰੂਪੀ ਇਸਤਰੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਫੜ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਰੂਪੀ ਸਮੁੰਦਰ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਕੰਚਨ ਬੰਨੇ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੋਨੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਹਨ ਭਾਵ ਮਾਇਆ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅੰਤ ਸਮੇਂ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਲਵਿਤ ਆ ਚੀਰਿਆ ਆਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਚੀਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਭਾਵ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੰਤ ਸਮੇਂ ਤੇ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੇਖ ਹਯਾਤੀ ਜਗ ਨਾ ਕੋਈ ਥਿਰ ਰਿਹਾ ਸ਼ੇਖ ਹਯਾਤੀ ਜਗ ਨਾ ਕੋਈ ਥਿਰ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਆਸਣ ਹਮ ਬੈਠੇ ਕੇਤੇ ਵੇਸ ਗਏ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਨਾਸ਼ਵਾਨਤਾ ਦਾ ਵਰਣਨ ਕਰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸੇਠ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਸਦਾ ਲਈ ਬੈਠਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਾਵ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਉਹ ਚਲਾਇਮਾਨ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਜੋ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸਨੇ ਖਤਮ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਹੈ ਮੌਤ ਅਟਲ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਸਦਾ ਆਉਣੀ ਹੀ ਹੈ ਸੋ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਸੇਠ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਹੋਵੇ ਕਦੇ ਵੀ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਬੈਠ ਸਕਿਆ ਸਦਾ ਲਈ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਿਆ ਜਿਹੜੇ ਆਸਣ ਤੇ ਜਿਸ ਆਸਣ ਹਮ ਬੈਠੇ ਕੇਤੇ ਵੇਸ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਜ ਜਿਸ ਆਸਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਆਸਣ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਬੈਠ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹਨ ਸੋ ਤੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਲਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਭਗਤੀ ਆ ਉਹ ਕਰ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਜੀ ਸਾਡੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅਗਲੇ ਪੈਰੇ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸ਼ੇਖਪੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਖਪੀ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਤਕ ਕੁੰਜਾ ਚੇਤ ਕਤਕ ਕੁੰਜਾ ਚੇਤ ਡੋ ਸਾਵਣ ਬਿਜਲੀਆਂ ਕਤਕ ਕੁੰਜਾ ਚੇਤ ਡੋ ਸਾਵਣ ਬਿਜਲੀਆਂ ਸਿਆਲੇ ਸੋਂਦੀਆਂ ਪਿਰ ਗਲ ਬਾਹੜੀਆਂ ਸਿਆਲੇ ਸੋਂਦੀਆਂ ਪਿਰ ਗਲ ਬਾਹੜੀਆਂ ਚੱਲੇ ਚੱਲਣ ਹਾਰ
विचारा विचारा ले मनो ले मनो गंड दिया शे मा गंड दिया शे मा तोड़िंदिया हिक खिनो तोड़िंदिया हिक खिनो जिमी पूछे आसमान फरीदा फरीदा केवट किन्नी गए केवट किन्नी गए जालन जालन गोरा नाल उलामे उलामे जी सहे हाँ जी गल्ला कहंदे शब्द थोड़े थोड़े पर गल्ला बहुत वड्डियां फिर जी कहंदे आ कत्तक कुंजा चेत डों सावन बिजलियां एक जीव आत्मा जड़ी इस्त्री दे तौर पे है जीव आत्मा रूपी इस्त्री दी गल जड़िया करते हुए कहंदे के कत्तक दे महीने विच आन वालियां कुंजा कत्तक दे महीने विच आन वालियां कुंजा ते चेत दा जड़ा महीना है चेतर दे महीने विच जंगलां नू लगी अग चेत दे महीने जंगलां नू लगी हुई अग ते सावन दे महीने चमकदियां होईयां बिजलियां जीव रूपी आत्मा नू बहुत ज्यादा तंग करदियां हन ते उस नू सतौंदियां हन कत्तक दे महीने आउण वालियां कुंजां चेत दे महीने जंगल लग जान वाले अग सौण दे महीने दियां बिजलियां दी चमक जड़ी आ जीव रूपी इस्त्रिया उसनू बहुत ज्यादा तंग करदी है ते कहंदे जीव रूपी इस्त्री दियां जड़ियां बाहां वा ओ सियाल दे महीनियां विच जड़ा अपने पति रूपी परमेश्वर दे गल विच पाईयां होईयां ही सोहणियां लगदिया हन फिर कहंदे चले चलन हार विचारा ले मनो कहंदे जद पता है कि ए संसार चलायमान है इत्थे किसे ने सदा लई बैठिया नहीं रहना ते मनुख तैं भी इस संसार नूं छड के एक दिन चले जाना है फिर कहंदे चले चलन हार विचारा ले मनो फिर कहंदे के मनुख जेड़ा है उसनू पता है कि उसने अपना जेड़ा इस संसार नू छट के चलिया जाना है ते फिर भी जीव आपो अपना समा जेड़ा है सारे लंगा के तुरे जा रहे हन सारे ने चले जाना है ते मनुख दा जीवन जेड़ा वो पानी दे बुलबले दे समान जेड़ा है ते कहंदे फिर मनुख तू केड़ियां बचारा दे विच पिया होया है जदो तेनू पता है कि तू इस संसार तो चले जाना है ये संसार नाशवान है इस विच मनुखी जिंदगी दी गल करते हुए कहंदे आ कि अपनी माता दे गर्भ काल विच एक बच्चे नू पूर्ण तौर ते जिंदगी लैंदिया होया 6 महीने दा समा लंघ जांदा है पूर्ण तौर ते जिहड़ी जिंदगी दी जिहड़ी हैगी आ मतलब जिंदगी बनाउंदे होए मां दे गर्भ विच 6 महीने जिहड़े बच्चे नू लग जांदे हन पर उस जिंदगी नू खत्म करन लई एक ही पल लगदा है उस नू खत्म होण लई सिर्फ ते सिर्फ एक ही पल तोड़िंदियां इक खिनो एक ही पल विच जिहड़ा उस जिंदगी दा नाश आ
हो जाता है और जिंदगी खत्म हो जाती है। सो तेनू पता है कि तेरा जीवन नाशवान है, फिर तू किस बचार विच फसिया होया है। तेनू समा रहते हुए परमात्मा की भगती जिहड़ी आ उह कर लैनी चाहीदी है, तां जो तेरा इस संसार दे विच जिहड़ा आउणा आ उह सफल हो जावे। फिर अगे जिहड़ा हैगा गा की कहिंदे आ, कहिंदे जिम्मी पुछे आसमान, जिम्मी पुछे आसमान फरीदा खेवट किन्नी गए जालण गौरा नाल उलामे, जालण गौरा नाल उलामे जिया सहे। फिर कहिंदे संसार जिहड़ा है उह नाशवान है, संसार नाशवान है, इस संसार विच किसी ने भी सदा लई बैठिया नहीं रहना। जो भी इत्थे आउंदा है वो अपना जीवन चक्कर पूर्ण करके इत्थों चलिया जांदा है। इस संसार ते अपने जीवन दी खेड नूं खेड़दा होया उसनूं पूर्णता वल लैके इत्थों चलिया जांदा है। ते फिर जिहड़ी जमीन आ वो आसमान नूं पुछदी है, की पुछदी है के जिमी पुछे आसमान के तू ए दस के ए जेड़ा संसार है चलायमान है इत्थो सब ने चलिया जाना है, ता फिर तेरे जेड़े जेड़े लोग हन ओ तेरे जेड़े वड्डे वड्डे आगू हन ओ भावे कोई राजा होवे चाहे कोई भिखारी होवे, जमीन जेड़ी आसमान पुछदी है कि तेरे ते जिहड़ी इत्थे जिहड़े वड्डे वड्डे आगू हन ओह कित्थे चले गए हन। फरीदा खेवट किन्नी गए वड्डे वड्डे आगू, अपने आप नूं बहुत वड्डा कहाउण वाले जिहड़े राजे आ ओह भी इत्थों चले गए हन, ओह कित्थे चले गए हन। जालण गोरा नाल उलामे जी सहे, कहिंदे इस संसार ते जिहड़ा मनुख है उसने पता है कि उसका जेड़ा जीवन है वह नाशवान है, ते उसने फ्रिजी कहते हैं कि जेड़ा इत्थों इस पत्ती दे उत्ते वड्डे वड्डे आगू भी इत्थों चले गए हैं, ते संसार चलायमान है नाशवान है इन्हें नाश हो जाना है। ते फिर मनुख कहते जद तेनू पता है कि तू खत्म हो जाना है तू इत्थों चलिया जाना है, ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੂੰ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਤੈਨੂੰ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਜਾਪ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਲਣ ਗੋਰਾ ਜਿਮੀ ਪੁੱਛੇ ਆਸਮਾ ਫਰੀਦਾ ਖੇਵਟ ਕਿੰਨੀ ਗਏ ਜਾਲਣ ਗੋਰਾ ਨਾਲ ਉਲਾਮੇ ਜੀਆਂ ਸਹੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੋ ਵੀ ਤੂੰ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ इस संसार विच रहदिया जो भी तू काम करदा है चंगे माड़े काम जिहड़े तू करदा है तेरे मौत तो बाद तेरे मर जान तो बाद उस दा हिसाब किताब तेरी आत्मा नूं जरूर ही सहना पवेगा। तेरे जिहड़े माड़े चंगे कर्म आ उहना दा जिहड़ा हिसाब है ओ तेरी आत्मा नूं सहना पवेगा। क्यों? क्योंकि जेकर तू चंगे कर्म करेगा ता चंगे कर्म जिहड़े ओ तेरे जान तो बाद इस संसार विच याद कीते जाणगे। सो तेनू एह सलाह जिहड़ी आ फ्री जी दिंदे आ कि मनुख तेनू चंगे कर्म कर लेने चाहीदे हन, ता जो ए चंगे कर्म जिहड़े आ तेरे जान तो पिछों भी तेरे याद रह जान, ते तेरी आत्मा जिहड़ी आ उसते कोई जिहड़ा बोझ ना रह सके। सो ए संसार नाशवान है, समा रहिंदे मनुख तू अपनी जिहड़ी परमात्मा दी भगती कर लै, ता जो तेरा इस संसार तो जिहड़ा संसार समुंदर नूं पार करना सौखा हो जावे, ते तेरे जान तो बाद तेरे कीते हुए चंगे कर्म जिहड़े आ उसनूं हर एक जिहड़ा याद रखे। सो चंगे कर्मां दी महत्व नूं इस जिहड़ियां दो लाइनां उहदे विच फ्रीत जी ने बहुत ही सोहणे ढंग नाल समझाया। सो इह सीगा जी साडा फ्रीत जी दा शब्द जिस आसन हम बैठे।
जिहदे विच प्रीत जी ने बहुत ही चंगे ढंग नाल सानू जिहड़ा हर एक चीज की जिहड़ी व्याख्या आ उह समझाई आ कि शुरुआती दौर तो जिहड़ी आ प्रीत जी ने शुरुआती दौर तो जिहड़ी गल कीती सी बोले शेख फरीद प्यारे अल्लाह लगे ए तन होसी खाक दीवानी गौर करे के फरीद तेनू जड़ा आ परमात्मा की भगती समरण दे कर लेनी चाहती है क्यों शरीर नाशवान है अंत ते इसने नाश हो जाना है ते इसका लास्ट जड़ा अंतिला घर है ओ निमाणी कबर ही रह जाएगा। सो आज मिलावा शेख फरीद टाकम कुंजड़िया मनो मचिंदड़िया एदे विच जिहड़ा उन्होंने कहा सी कि तेनू तेरे कोल समा है परमात्मा की भगती करके उस दे नाल उसका जिहड़ा मिलाप हासिल करन दा सो तेनू जिहड़ा तेरिया ज्ञान इंद्रियां ते काबू पा लेना चाहीदा है इन्हां दे मगर नहीं लगना चाहीदा फिर जे जाना मर जाना घूमना आवना झूठी दुनिया पिछे लगना आप गवाईए के जदों तेनू पता है तैं खत्म हो जाना है तो फिर तू झूठी दुनिया दे मगर लग के अपने आप नू जड़ा खुवार क्यों कर रहा है। बोलिए सच धर्म ना झू बोलिए सच धर्म झूठ ना बोलिए जो गुरु दसे वाट मुरीदा जोलिए सच की महत्ता उजागर किया है ते गुरु की महत्ता नू साडे सामने पेश करते हुए गुरु के दसे रस्ते दे उते चलण की सलाह जिहड़ी आ उह मनुख नू दिंदे आ बहुत सोहणे ढंग दे नाल उन्होंने इस नू भी साडे सामने जिहड़ा सी दस्सिया फिर कहिंदे सी शैल लंघेंदे पार गोरी मन धरिया कंचन बल्ले कंचन शैल लंघेंदे पार गोरी मन धरिया कंचन बल्ले पासे किलवित चीरिया के जिहड़ा संत जना दी संगत करके कमजोर औरत भी जिहड़ी कमजोर आत्मिक जिहड़ी अवस्था वाली औरत आ उह भी इस संसार नू पार कर जांदी है जो लोग माया दे मगर लग जाते हैं उन्हां नू अंत विच जिहड़े दुखां दा सामना करना पैंदा है। शेख हयाती जग ना कोई थिर रहा जिस आसन हम बैठे किते वेस गए इस संसार नाशवान है इत्थे कदे भी कोई सदा लई बैठा नहीं रहा साडे तो पहला बहुत लोग इस संसार तो चले गए हैं। ते अगली जिहड़ी गल कीती सी कत्तक कत्तक कुंजा कत्ते दे महीने विच आउण वालियां कुंजा चेते महीने दियां विच जिहड़ियां जंगलां दी अग सौण दा महीना जिहड़ा है ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜੀਵਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸੰਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾਸ਼ਵਾਨ ਹੈ ਉਸਦੀ ਮਹੱਤਤਾ ਨੂੰ ਉਜਾਗਰ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਨੇ। ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਕਲਚਨਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਦੀ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਧੰਨਵਾਦ ਅੱਗ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅਗਲੀ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ।